नमस्कार दोस्तों, मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे चैनल को ताकि नए नए वीडियो सीधे आप तक पहुंच सके। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। दोस्तों, पुदीना। आज हम आपको पुदीने के औषधीय गुणों के बारे में बताएंगे कि पुदीना किस प्रकार हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है और ये कई रोगों को ठीक करता है। तो आइए जानते हैं दोस्तों पुदीने के फ़ायदों के बारे में। पुदीने में मौजूद फाइबर कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है और मैग्नीशियम हड्डियों को ताकत देता है। उल्टी होने पर आधा कप पुदीना हर 2 घंटे के बाद रोगी को पिलाएं, उल्टी आना बंद हो जाएगी। पुदीने की पत्तियों का ताज़ा रस नींबू और शहद के साथ समान मात्रा में लेने से पेट की सभी बीमारियों का अंत हो जाता है। पुदीने का रस काली मिर्च व काले नमक के साथ चाय की तरह उबालकर पीने से जुकाम, खांसी व बुखार में राहत मिलती है। अगर सिर दर्द कर रहा है तो पुदीने की पत्तियां चबाने या उनका रस निचोड़कर पीने से हिचकियां बंद हो जाएंगी और पत्तियों का माथे पर लेप की तरह लगाने से सिर दर्द में आराम मिलता है। माहवारी समय पर न आने पर पुदीने की सूखी पत्तियों के चूर्ण को शहद के साथ समान मात्रा में मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लेने से माहवारी नियमित हो जाती है। पुदीने का रस किसी घाव पर लगाने से घाव जल्दी भर जाते हैं। यह चर्म रोगों को भी समाप्त करता है। चर्म रोग होने पर पुदीने के पत्तों का लेप लगाने से आराम मिलता है। पुदीने की पत्तियों को सुखाकर उसके चूर्ण को मंजन की तरह प्रयोग करने से मुंह की दुर्गंध दूर होती है और मसूड़े मजबूत होते हैं। पुदीने के रस को नमक के पानी के साथ मिलाकर कुल्ला करने से गले का भारीपन दूर होता है और आवाज़ साफ हो जाती है। अधिक गर्मी में जी मिचलाए तो 1 चम्मच सूखे पुदीने की पत्तियों का चूर्ण और आधी छोटी इलायची के चूर्ण को 1 गिलास पानी में उबालकर पीने से लाभ होता है। हैजा होने पर पुदीना, प्याज का रस और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से लाभ मिलता है। तो दोस्तों, ये थे पुदीने के फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही आसान से नुस्खे लेकर आते रहेंगे। उसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।